अगर आप पूछें कि ऑटोमोबाइल सेक्टर में फोर्जिंग और कास्टिंग के क्षेत्र में कौन सा स्टॉक सबसे अच्छा है, तो वह भारत फोर्ज लिमिटेड है। यह कंपनी ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री के अलावा रेलवे इंडस्ट्री, ऑयल एंड गैस इंडस्ट्री और मरीन इंडस्ट्री, इन सभी इंडस्ट्रीज के लिए कास्टिंग और फोर्जिंग करके कई प्रोडक्ट्स तैयार करके देती है। अगर आप पूछें कि मैंने इस कंपनी को क्यों चुना है, तो इसकी वजह यह है कि पिछले 5 सालों में इसमें 218% की बढ़ोतरी हुई है और पिछले 1 साल में देखें तो इसमें 70% की बढ़ोतरी हुई है। तो इस तरह से इसका ग्रोथ रेशियो बहुत ही शानदार है। इसकी वजह यह है कि वे लगातार कई बिजनेस में खुद को स्थापित करते जा रहे हैं। तो इस कंपनी का मार्केट कैप 87,000 करोड़ है और यह मिड कैप में है और इसका प्राइस टू बुक वैल्यू 9 है और इसका प्राइस टू अर्निंग थोड़ा ज्यादा है। अगर आप पूछें क्यों, तो रिटर्न ऑन इक्विटी सिर्फ 11 है, लेकिन प्राइस टू बुक वैल्यू 9 है। बहुत ज्यादा है, लेकिन बिजनेस के हिसाब से देखें तो बहुत ही बढ़िया है। ऐसी और जानकारी पाना चाहते हैं तो नीचे दिए व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ जाएं।